दोस्तों, मैं हूँ रायन मौर्य। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल झंकार बनारस। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ, पीछे आप देख ही रहे होंगे, वाराणसी कैंट स्टेशन का नज़ारा आपको दिखाऊंगा। काफ़ी प्रसिद्ध ये स्टेशन है और बनारस का नंबर 1 स्टेशन है। दोस्तों, आज मैं उसी का आपको बाहर का नज़ारा दिखाऊँगा। काफ़ी अच्छा स्टेशन है, आप देख रहे होंगे, और मैं इस समय उसी स्टेशन के बाहर ही स्थित हूँ, आप देख रहे होंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि यही स्टेशन है, इसी स्टेशन से एक ट्रेन भी जाती है जो वंदे भारत एक्सप्रेस है। वो क्या कहते हैं, इंडिया का सुपर फास्ट ट्रेन चलने वाला है। आइए आपको दिखाते हैं वाराणसी स्टेशन का बाहर का नज़ारा। दोस्तों, ये जो देख रहे हैं, ये वेटिंग हॉल बना हुआ है, अभी हाल ही का बना हुआ है। आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा वीडियो, और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। और मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।